गले की कुछ बीमारी जैसे कि में खराश है, गले में सूजन है, गले में दर्द है, इसकी बहुत अच्छी दवा है हल्दी। हल्दी पाउडर है, आधा चम्मच खोल के अंदर डालो और थोड़ी देर मुंह बंद करके बैठो तो ये हल्दी नीचे आएगी गले में लार के साथ, और ये हल्दी आपको ठीक करेगी, सूजन ठीक करेगी, खराश ठीक करेगी। मान लो हमें सर्दी खांसी बहुत होती है, जुकाम अक्सर होता रहता है, तो सर्दी खांसी जुकाम में बहुत अच्छी दवा है हल्दी। हल्दी का गरम गरम दूध पियो। एक बहुत अच्छी दवा है अदरक। अदरक का रस निकालो, हल्का गरम करके शहद मिला के चाटो सर्दी खांसी में। और एक दवा है पान, है ना पान, पान का रस निकालो, अदरक का रस निकालो, दोनों पर मात्रा में मिला के हल्का गरम करो और फिर थोड़ा शहद मिला के खाओ, तो ये भी सर्दी खांसी ठीक करता है। ऐसे ही अपने घर में बहुत अच्छी दवा है दालचीनी। दालचीनी शहद के साथ, शहद नहीं ले सकते तो गुड़ के साथ। अकेली दालचीनी वात, पित्त, कफ तीनों को संतुलित रखती है। घुटनों का दर्द, कमर का दर्द, कंधे का दर्द, जोड़ों का दर्द, मोटापा हो गया, दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बार बार बुखार आता है, बार बार सर्दी होती है, बार बार जुकाम होता है, बार बार गला बैठता है, इन सब बीमारियों में दालचीनी आता है।